सब्सक्राइब कीजिए आहा लाइफ यूट्यूब चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर सभी लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले जानने के लिए, और ये बिल्कुल फ्री है। हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल आहा लाइफ। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सर्दियों के दिनों में होने वाली कफ की प्रॉब्लम से बचने के लिए कुछ घरेलू उपायों के बारे में। दोस्तों, ठंड के दिनों में कफ की प्रॉब्लम किसी को भी हो सकती है। अगर हम हमारे घर में ही मौजूद ऐसे उपायों को आजमाएं जिनमें एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल गुण हो, तो इस प्रॉब्लम को दूर कर सकते हैं। आइए बात करते हैं गले की खराश और कफ को दूर करने के लिए कुछ सिंपल सी होम रेमेडीज़ के बारे में। फर्स्ट रेमेडी है तुलसी। इसके लिए 1.5 कप गर्म पानी में 10-15 पत्ते तुलसी के डालकर इन्हें उबाल लें और फिर पानी के 1 कप रह जाने पर इसे दिन में 3 बार गुनगुना करके सेवन करें। इससे कफ से बहुत जल्दी राहत मिलेगी। सेकेंड रेमेडी है अदरक। इसके लिए 1.5 कप पानी में 1 चम्मच अदरक को पीस कर डालें और 1 कप पानी रह जाने तक इसे उबाल लें। दिन में 2 से 3 बार थोड़ा थोड़ा करके इस पानी का सेवन करें, तो इससे गले की खराश और इन्फेक्शन से बचाव होता है। नेक्स्ट रेमेडी के लिए 1 चम्मच अदरक और तुलसी के 10-12 पत्तों को पीस कर इनका रस निकाल लें और फिर इस रस को 1-1 चम्मच शहद के साथ दिन में 4 से 5 बार लेते रहें, तो सर्दी, खांसी और जमे हुए कफ से बहुत जल्दी राहत मिलती है। नेक्स्ट है मेथी दाना यानी फेनुग्रीक सीड्स। इसके लिए 1 कप पानी में 1 चम्मच मेथी दाना को डालकर 5-7 मिनट तक अच्छी तरह उबाल लें। फिर इस पानी को हल्का गुनगुना दिन में 2 बार पिएं, तो इससे गले में जमा हुआ कफ आसानी से निकल जाता है। नेक्स्ट रेमेडी है हल्दी। इसके लिए आधा कप दूध में 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर मिलाकर इसे उबाल लें और सुबह शाम इसका सेवन करें, तो इससे बैक्टीरिया और वायरस खत्म होंगे और गले में दर्द से भी आराम मिलेगा। नेक्स्ट रेमेडी है काली मिर्च। इसके लिए दिन में 2 बार 1-1 चम्मच शहद में चुटकी भर काली मिर्च पाउडर मिक्स करके धीरे धीरे खाने से गले के दर्द में राहत मिलेगी। और नेक्स्ट रेमेडी है गुड़। उसके लिए 1 चम्मच अदरक को पीस लें, इसमें तुलसी के 10-12 पत्तियां भी मिला लें और इस पेस्ट को एक छोटा टुकड़ा गुड़ के साथ मिलाकर पीस लें और इन तीनों को गर्म करके रात को सोते समय खाएं। और ये ध्यान रखें 1 घंटे तक पानी ना पिएं, तो इससे गले की चुभन और कफ से भी काफ़ी आराम मिलेगा। नेक्स्ट रेमेडी है किशमिश और अदरक। इसके लिए 2 चम्मच किशमिश को 1 चम्मच सौंठ पाउडर के साथ 2 कप पानी में उबाल लें और जब पानी 1 कप रह जाए तो इस पानी को छानकर गुनगुना ही दिन में 2-3 बार पिएं, तो सर्दी, खांसी और कफ से बहुत जल्दी आराम मिलता है। तो दोस्तों, आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ व्हाट्सएप पे शेयर भी कर सकते हैं और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलूंगी आपसे एक यूज़फुल इन्फॉर्मेशन के साथ। टिल देन, स्टे फिट, फील गुड। थैंक यू।